चमकता पत्थर और नटखट चीकू। एक हरे भरे जंगल में एक छोटी सी गिलहरी रहती थी जिसका नाम था चीकू। चीकू बहुत ही नटखट और जिज्ञासु था। वह हमेशा नई नई चीजें खोजने के लिए उत्साहित रहता था। एक दिन चीकू जंगल में घूम रहा था। तभी उसे एक गुफा दिखाई दी। गुफा के अंदर से हल्की सी रोशनी आ रही थी। चीकू उत्सुकतावश गुफा के अंदर गया। गुफा के अंदर चीकू ने एक चमकता हुआ पत्थर देखा। पत्थर इतना सुंदर था कि चीकू उसे देखकर हैरान रह गया। उसने पत्थर को उठाया और देखा कि वह उसकी हथेली में चमक रहा है। वाह, यह तो बहुत ही अद्भुत है, चीकू ने खुशी से चिल्लाया। चीकू पत्थर को लेकर अपने घर की ओर भागा। रास्ते में उसे दादी माँ मिली। दादी माँ एक बुद्धिमान और दयालु बूढ़ी कछुआ थी। चीकू ने दादी माँ को चमकता पत्थर दिखाया। दादी माँ ने पत्थर को ध्यान से देखा और कहा, चीकू, यह कोई साधारण पत्थर नहीं है, यह एक जादुई पत्थर है। यह पत्थर जंगल को रोशनी और खुशियां देता है। चीकू ने दादी माँ से पूछा, दादी माँ, क्या मैं इस पत्थर को अपने पास रख सकता हूँ? दादी माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ चीकू, तुम इस पत्थर को अपने पास रख सकते हो, लेकिन याद रखना, इस पत्थर का उपयोग हमेशा अच्छे कामों के लिए करना। चीकू ने दादी माँ को धन्यवाद दिया और पत्थर को लेकर अपने घर चला गया। उस रात चीकू ने पत्थर की रोशनी में अपने दोस्तों के साथ खेला। सब बहुत खुश थे। अगले दिन चीकू जंगल में घूम रहा था। तभी उसे बबलू भालू मिला। बबलू बहुत ही गुस्सैल था। उसने चीकू से पत्थर छीन लिया और कहा, यह पत्थर अब मेरा है। चीकू बहुत दुखी हुआ। उसने बबलू से पत्थर वापस करने की विनती की, लेकिन बबलू नहीं माना। चीकू ने दादी माँ को बबलू के बारे में बताया। दादी माँ ने चीकू को एक योजना बताई। उन्होंने कहा, चीकू, तुम्हें बबलू को यह समझाना होगा कि पत्थर का उपयोग अच्छे कामों के लिए होना चाहिए। चीकू ने दादी माँ की बात मानी। वह बबलू के पास गया और उससे कहा, बबलू, यह पत्थर सिर्फ तुम्हारा नहीं है, ये जंगल के सभी जानवरों का है। हमें इस पत्थर का उपयोग जंगल को रोशन करने और सभी को खुश रखने के लिए करना चाहिए। बबलू ने चीकू की बात सुनी और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने चीकू को पत्थर वापस कर दिया और उससे माफी मांगी। चीकू ने बबलू को माफ कर दिया। चीकू और बबलू दोस्त बन गए। उन्होंने मिलकर पत्थर की रोशनी में जंगल को रोशन किया और सभी जानवरों को खुश रखा। जंगल फिर से खुशियों से भर गया।